राजधानी उपकंठ फूलनखरारू विपुल परिमाण में कफ सिरप जबत एसटीएफ और ड्रग्स कंट्रोलर डिपार्टमेंटर चढ़ाऊ बेले 71 पेटी अर्थात 8400 बोतल कफ सिरप जबत होईछि। वीआरएल लॉजिस्टिक नामक एक कोरियर संस्था माध्यम एते परिमाणर कोडेन कफ सिरप चालाण होता। अहमदाबाद भुवनेश्वर आसीथिबा कफ सिरप बालेश्वर चालाण होता हेले एहा पूर्वरु एसटीएफ और ड्रग्स कंट्रोलर डिपार्टमेंट चढ़ाऊ करी एते परिमाणर कफ सिरप जबत करछि। कार्यकारी मजिस्ट्रेट भावे कटकर अतिरिक्त तहसीलदार शर्मिष्ठा दास, एसटीएफ डीएसपी प्रदीप राउत, डीएसपी मानस दास, इंस्पेक्टर जीतू बेसरा, ड्रग इंस्पेक्टर चंदन गिरी, चिन्मय जेना, अनन्या आइच, रोजालिन सामल, संगीता पट्टनायक, असिस्टेंट ड्रग कंट्रोलर प्रवेश लेंका यह चढ़ाऊ सामिल होते। पुणी मिली कोडेन कफ सिरप शुणिक आश्चर्य लगुव किंतु एसटीएफ एवं ड्रग कंट्रोल पक्षर माराथन रेड होती ये देखुवे ये हूँ गोटे लॉजिस्टिक कंपनी। ये लॉजिस्टिक कंपनी को आसी एते गुड़िए कोडेन कफ सिरप जहाँ को बर्तमान जबत करुछि एवं मार्किंग करुछंती उभय एसटीएफ एवं ड्रग कंट्रोल अधिकारी माने। एवं सबुठु बड़ कथा केमिति कौठू केमिति आसीथिला आमे से विषय कथा हबा। प्रथमे आमे कथा हबा जे एसटीएफ जहाँ को द्वारा तापरे कथा सर ये केमिति पुणी गोटे रेड होती कौन केमिति आमको ड्रग कंट्रोलर डिपार्टमेंट रे हमर जे ड्रग इंस्पेक्टर चंदन गिरी और एम गोटे रिपोर्ट देइथिले ए विषय को नहीं कि जे किछि बल्क अमाउंट रे कोडाइन बेस्ड कफ सिरप गोटे आमर वीआरएल लॉजिस्टिक जे कि आमर एठी नखरा पाखरे अछि सेठी माने से माने ताको डिटेन करिसंती एवं से विषय आउ सेटा जणा जाउछि किछि एटा थेराप्टिक यूज न होई कि किछि निशा कारबार एटा यूज हो बोली कि सस्पेक्ट करी कि एटा सेटा हमको रिपोर्ट देइथिले जेहेतु एटा कोडाइन बेस्ड अछि सेटा नार्को अंडर आसुथबार हम गोटे केस करिछु जोटा कि एसटीएफ केस नंबर 7/26 आउ आम एसपी निर्देश रे आमे आज एक जॉइंट टीम सहित जथा आमर एक्जिक्यूटिव मजिस्ट्रेट कटक सदर तहसील एक्जिक्यूटिव मजिस्ट्रेट आसंती गवर्नमेंट विटनेस आसंती ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट रू कंप्लेनेंट भी अच्छी अदर इन्स्पेक्टर तंकर अच्छी समस्ते आसी आम वीआरएल लॉजिस्टिक रे सर्च करिबारु आमे प्राय 70 कार्टून आमे पाइचु। 70 कार्टून ये जो कोडाइन बेस्ट कफ सिरप जोटा थिला जोटा ना रेक्सक्रन टी तादरे जोटा 100 ml इच अच्छी गोटे पैकेट रे 120 बॉटल थिला तो मोर देन 8400 पाखापाखि बॉटल अच्छी आम से आईन अनुसार आज सीज करुचु एवं तापर आम देखू यहाँ कौटू आसी जेहेतु आम इनिशियली पाउचु एटा अहमदाबाद कनसाइनमेंट होता आ कनसाइन किए कनसाइन सहित आउ किए कन्स्पिरेसी अच्छी कि ना यहाँ कौटी की सिपमेंट हम किए आइदर पेडलर या इनवल्व अच्छा कि न अच्छा कौन से विषय आम अनुधान करूँ आ जो मैंने दोषी पाया से आईन अनुसार दंडित हे। थर मंचेश्वर और यार आखपाख अंचल रेड करा जायतिला विपुल परिमाण कफ सिरप मिलता एबे पुणी लगुच गोटे हब हो गला ओडिशा नहीं देखु आम जिते जिते जो समय खबर पाचु आम से समय खबर पाचु भी मुझे जाइली कटक शहर आरंभ करी कटक भी आसीला कटक रु सेटा लिंक थिला आमर एपटे मंचेश्वर भी आम आसिक सीज करूँ बहुत विपुल परिमाण से सीज होता 27,000 अराउंड बॉटल आम सीज करूँ केस करुचु आईटा आपातत गोटे वर्ष प्राय हो गला आईटा हूँ आम कहीपर एटा बेले बेले जिते बड़े भी आसूची आम से नजर अच्छी एसटीएफ नजर अच्छी ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट से भी नजर तो सर यार किसी कनेक्शन रही कि से कनसाइनमेंट बा ए कनसाइनमेंट मिसी किसी अच्छी गोटे सेंडर की ना अद्यावधि जहाँ जना हो से तार कनसाइनी नेम अलगा थिला ये कनसाइनी नेम अलगा अच्छी बट तांकर जे प्रोडक्शन सेंटर जोटी अच्छी से प्रोडक्शन सेंटर तंक भीतर लाइजन कौन अच्छी कि कन्स्पिरेसी अच्छी से आंगल आम इन्वेस्टिगेशन समय किंतु आउ गोटे महत्वपूर्ण भूमिका रोचे ड्रग कंट्रोल विभाग एवं से कड़ा नजर रखी कथा बा सर माराथन रेड आपंकर जारी रही टिकिनिकी कर जांच कर आज पुणी सफलता मिली कौन कह निश्चित भाव में आमर जो ड्रग्स इन्स्पेक्टर अच्छा बालेश्वर तांकर गोटे इंटेलिजेंस इनफर्मेशन थिला जे गोटे ह्यूज क्वांटिटी कफ सिरप डाइवर्ट होची जोटा कि गुजरात अहमदाबाद आस
तो आम से ताकू बेस करिकी आमर ड्रग्स इन्सपेक्टर भुवनेश्वर वन एंड आमर अदर एडीसी माने ड्रग्स कंट्रोल निर्देश रे आम आसलु VRL लॉजिस्टिक ये देखिलु कि गोटे ह्यूज क्वांटिटी 8400 बोतल माने 70 पेटी गोटे कनसाइनमेंट थिला ताकू बेस करिकी आम गोटे कंप्लेंट लॉज करथिलु प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन कलु कोठु आसी कोन करूची तो प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन बेस करके आम क्राइम ब्रांच रे गोटे रिपोर्ट आम ड्रग्स कंट्रोल मैडम रिपोर्ट देले जहाँ ताकू बेस करके आज जो सीजर प्रोसीजर चलती क्राइम ब्रांच द्वारा और क्राइम ब्रांच एसपी निर्देश रे यहाँ सब चलती माने कौन निशा कारबार रे व्यवहार पाई कि जहाँ नहीं आम बहुत दिन यहाँ नजर रखीचु यहाँ तो निशा कारबार माने कोडिन कफ सिरपटा जेहेतु गोटे कोडिन बेस्ड कफ माने मॉर्फिन डेरिवेटिव नहीं बैन नहीं ये मॉर्फिन डेरिवेटिवटा तो यहाँ नार्कोटिक्स अंडर आस तो जेहेतु ये मैन्युफैक्चर ड्रग आ शेड्यूल H1 ड्रगटा ये प्रेस्क्रिप्शन ही बिक्री हुए बट यहाँ को मोस्टली जेहेतु ये डिप्रेशनटा तो यहाँ ह्यूज जदि आम अधिक अमाउंट पीब कि जड़े ड्रग जो मैंने एब्यूज अच्छा तो यहाँ निहाती से गोटे हालुसिनेसन रे रहिबे तो सहीटा को बेस कर जेहेतु यहाँ स्मेललेस तेणु यहाँ को आजिकल बेसी से एट्राक्ट होती स्मगलर कि पेडलर जो मैंने अच्छा से यूज करी व्यवसाय चल तो बर्तमान आम कोडिन जो डाइवर्सन उपरे बर्तमान चलती नार्कोटिक्स कंट्रोल जो आम एनकोड अच्छी कोऑर्डिनेशन सी भी बहुत आखि रखी आम ड्रग्स डिपार्टमेंट रखी क्राइम ब्रांच रखी आम फ्यूचर रे केमती जो इंटर स्टेट स्मगलिंग बंद हम ह्यूज डाइवर्सन बंद हम ता विषय भी आम ऑलरेडी माने हायर लेवल सब फोरम रे चलती आप शुणुते हायर लेवल रे मीटिंग चलती सबू फोरम रे डिस्कशन चलुची किंतु आमे देखेबू से जो ड्रग कथा कुआ जाउची ये देखुथिबे सही बॉटल सही रेक्सन टी ये देखुथिबे रेक्सकॉन टी या ये विपुल परिमाण 8400 बॉटल 70 पेटी मिली ये जो कफ सिरप जहाँ को कि नार्कोटिक्स अंडर आसूची एवं ये सबू को देखुथिबे वर्तमान सीज करुची STF ड्रग कंट्रोल आपको देखी एवं क्राइम ब्रांच सहित आलोचना करथिला एवं STF आपको जबत करची VRL जो लॉजिस्टिक रही ये जगह को आसीची एवं सबुठु गुरुत्वपूर्ण कथा होची लगातार गत वर्ष मध्य सफलता पाइथिला STF एवं ड्रग कंट्रोल मिसिकी रेड करथिले एवं जबत कराइथिला ये मध्य गोटे बड़ कनसाइन तो एबे ये क्योंठू राजस्थान जो अहमदाबाद रु आसी गुजरात रु आसी निश्चय कहाँ ना रे आसुची पुलिस डिटेक्ट करिबो ना आउ कि ये बड़ या पछर राकेट रही ये सबू किछि वर्तमान जबत पर इन्वेस्टिगेशन हम परवर्ती समय रे किंग पिन पाखरे पहुँचा कि चेष्टा चलाई STF एवं ड्रग कंट्रोल विभाग भुवनेश्वर कैमरा पर्सन अनिल सुनील कुमार नायक न्यूज़ 7।